ये देखो किसान भाइयों, पहले तो क्वालिटी चेक करो, उठा लीजिए ऊपर मुँह उठा लीजिए, क्वालिटी चेक कर लीजिए, ले जाओ आगे, ले जाओ ले जाओ। ये देखो एक बार ऑर्डर क्वालिटी चेक कीजिए भैंस की। अभी भैंस का बच्चा देने का भी भैया 10 दिन बाकी हैं। एक बार लचीनापन चेक कीजिए ऑर्डर में कितना है, देखिए। जब ये पूरी तैयारी पे आएगी तो ये बनेगी क्या चीज़, ये देखिए। प्योर मुर्रा नस्ल क्वालिटी की बहुत अच्छी भैंस है भैया। जिस मालिक से खरीदी है वो स्कूल में टीचर है, और भाई ने भी हमारे विश्वास पे हमसे ली है। लेकिन अगले मालिक ने बोला 18 लीटर दूध, लेकिन कम से कम अगर जाके अच्छी सेट भी नहीं हुई तब भी भैया 15 लीटर दूध से भैंस मरने वाली नहीं है। बाकी किसान भाइयों आप भी देखना एक बार हमारी बातों पे क्या दम है, सच बोल रहे हैं झूठ बोल रहे हैं। सबको जानवर के बारे में आजकल सबको नॉलेज है, तो एक बार क्वालिटी देखना भैंस की, थनों का गैप, हर चीज़ इतनी प्यारी है बेमिसाल। देखिए जब ये ऑर्डर भरेगी तो बहुत ज़बरदस्त।